दोस्तों, प्रकाश निरोगी के इस वीडियो चैनल में आपका हृदय से स्वागत है। आज मैं आपको हिचकी के कारण और उसके उपाय के बारे में बताएंगे। आप देखिए, हिचकी जिसको इंग्लिश में हिकअप्स कहते हैं, सामान्यतः हर व्यक्ति के जीवन में कभी न कभी ज़रूर आया होगा और कभी कभी किसी को यह हिचकी जानलेवा भी साबित हुआ है। तो हिचकी क्या है? आप पहले शरीर को पहचानिए कि वो कह क्या रहा है। वास्तव में शरीर एक संवेदनशील डॉक्टर है अपने आप में। वह एक डॉक्टर, एक ऐसा नेचुरल डॉक्टर है जो कुछ कह रहा है। क्या कह रहा है? मतलब कि अंदर नहीं, बाहर, बाहर, बाहर करो। क्या बाहर करो? आप क्या कर रहे हैं? जो हिचकी आया तुरंत आप कुछ खा रहे हैं, तीखा चीज़ खा रहे हैं, कुछ झाल वाला चीज़ खा रहे हैं, कुछ ऐसा लिक्विड ले रहे हैं जो झाल है, जो तीखा है, जो स्टमक को आपको, जो आपको पेट को बिल्कुल हिट कर रहा है और उसके बदले में वो भी हिट कर रहा है। या फिर कुछ ऐसी चीज़ सोच रहे हैं उस समय जो शरीर को बिल्कुल अंदर नहीं, वो बाहर मांग रहा है। तो सबसे पहले क्या करना चाहिए? इस शरीर रूपी संवेदनशील नेचुरल डॉक्टर के बात को मानिए और उसको रोक दीजिए। खाना बंद करिए, पीना बंद करिए, वो सोचना बंद कर दीजिए। और क्या करिए? नॉर्मली देखा भी जाता है, दादी परदादी के समय में भी यह लोग घरेलू उपचार करते थे। आज लोग भूल गए हैं। तुरंत हिचकी हुआ, अरे कोई डॉक्टर है इधर, कोई दवा है इधर, देखो लाओ खाओ, फिर इसको कभी दिखा लो। पता नहीं कब हिचकी से कौन व्यक्ति क्या हो जाएगा, चलो डॉक्टर को दिखा लेते हैं। ये एक नए रास्ता की ओर जाने का उपाय करते हैं। आप जब प्रकृति के इस नेचुरल डॉक्टर के संकेत को समझ जाएंगे तो क्या करेंगे? उन चीज़ों को आप तुरंत रोक दीजिए। और रोक करके क्या करिए? सबसे पहले आप नॉर्मल पानी जो है उसको एक गिलास पी जाइए। बशर्ते भोजन के समय पानी नहीं पीने चाहिए, लेकिन चूँकि ऐसी परिस्थितियाँ आ गई है कि आपको पीना पड़ रहा है, तो पहला काम ये हुआ कि आप नॉर्मल ठंडा पानी पीजिए, नॉर्मल ठंडा पानी। फिर उसके बाद में अगर मान लीजिए फिर भी हिचकी नहीं रुक पा रहा है, तब आप क्या करेंगे? तब दूसरा काम आप ये करेंगे कि अगर अगल बगल में आपके पास घर में होता है, घरेलू उपचार है, क्यों नहीं होगा, आप नारियल का गड्डी लीजिए, थोड़ा सा टुकड़ा लीजिए सूखा हुआ, और मिश्री लीजिए, दोनों को चबाइए, चबाइए बढ़िया से, चबा करके उसके रस को पीजिए और उसको खाइए। आपकी हिचकी तुरंत रुक जाएगा, आपको कहीं जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा। और फिर भी अगर आपके और ज़्यादा हो रहा है तो मोर का पंख का जो चंद्रमा का आकार का बीच में होता है उसका भस्म करिए, जला लीजिए, उसमें मक्खन मिलाइए और उसमें शहद मिलाइए। तो चंद्रमा के पंख का जो भस्म है, उस भस्म चंद्रमा के भाग का आधा से कम भस्म रखना है आपको। मधु आपको 1 चम्मच पूरा लेना है, और 2 चीज़ हो गया, और मक्खन, तीनों को बढ़िया से मिला लीजिए और भगवान से प्रार्थना करिए अच्छी चीज़ें कि प्रार्थना करें कि भगवान मेरा चिंतन अच्छा हो जाए, मेरा भोजन अच्छा रहे। जो पी रहे हैं, कभी कभी लोग शराब पीने के दौरान हिचकियाँ आती है, तीखा शराब होता है तो हिचकियाँ तो भी आती है। कल्याण हो जाए, सबका कल्याण हो जाए, और उसको चाटिए। आप देखेंगे आपकी हिचकी चुटकियों में गायब हो जाएगा। यह बात हर किसी को बताइए आप भी, और आप इसका प्रयोग भी करिए। ज़रूरतमंद लोगों को आप इसको शेयर भी करिए, इस चीज़ों को अपने लोगों को और पड़ोसियों को भी बताइए। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कृपया करके शेयर भी करिए। इसी तरह से आप निरंतर हमसे जुड़े रहिए।
हम आपको अच्छे से अच्छी वीडियो देने का प्रयास करेंगे और आप इसका लाभ स्वयं और समाज को भी देंगे। धन्यवाद, ऐसा विश्वास करते हैं।